अशोक जी, युदिश जी, मीत जी और पृतम जी और सब मेरे दोस्त मैं सरफ यह कहूँगा कि मैं एक वद्यार्ती दूँँ साहिप का उजे कुछ नहीं आता हूँ सीखने ही कोशिश कर रहा हूँ अब आपके पसंद आया तो यह मेरी मानता है और जो कुछ मैंने सीखा है, वो सब आप से सीखा है इसमें मेरा कुछ नहीं है बस इसमें यह है कि मां सस्विदी का बहुत भी बड़ा बरदान है यही परातना करता हूँ कि हे सस्विदी मां प्यार देना, दुला देना, गरूर ना देना क्योंकि कि शिक्षा जो सीखनी, कोई चीज सीखनी हो आपको जुकना पड़ता है उसके बगार कुछ आपने कहा है तो जो कुछ आपने कहा है बिइंग स्कूल्ड आप लिट्रेश्यर इसमारी कॉंटिश्यर और मैं आपको क्या चना हूँ अब इसकुछ इतना कुछ है कि आज सब को मैं सभी तहवारों के मतलिक बढ़ाई देता हूँ और इसमें क्या कुछ है, हिंदोस्तान है हमारे असमें हम जहां बस गए हैं अब जी भी वारा मुल्क है लेकर जो मत्ती हम सात लेके चले थे जो खुष्भू हमारे सांसों बसी हुई गया है वो तब तक रहेगी जब तक हम जिल्दा है वही क्षार है, वही कलाकार है वही स्कुर्टर है, वही गुष्णत नाष्टा है वही है तो मैं being a student of literature तो मैं आपको सनाता हूँ जैसे कहा कि गीत गीत सनाता हूँ आपको कुछ दिनों से मेरा आई नाम जे अच्छा लगे कुछ दिनों से मेरा आई नाम मुझे अच्छा लगे जब इसे देखू मेरा चहरा तिरा चहरा लगे कुछ दिनों से मेरा आई नाम मुझे अच्छा लगे जब इसे देखू मेरा चहरा तिरा चहरा तेरे नैनों के गगन का मैं कभी पंची बनूँ मुक्तिरा चंदा कभी सूरज कभी तारा लगे मुक्तिरा चंदा कभी सूरज कभी तारा लगे तेरे हरी कुबोल में सिम्टी है ऐसे रसक था तेरे हरी कुबोल में सिम्टी है ऐसे रसक था तेरा जूरथा कॉल भी अब तो मुझे सच्चा लगे जिन्दगी के शौर जंगल में दुखों की रागनी साथ हो जाए तिरा तो रस भरा न गुमा लगे साथ हो जाए तिरा तो रस भरा न गुमा लगे जिए शिर है के बोल है ऐसे काजल की लकीरों ने समेटा रहन को अब अन्देरा भी मुझे अच्छा लगे उजला लगे अब अन्देरा भी मुझे अच्छा लगे उजला लगे बिन कहे और बिन सुने जो रूठ जाए तू कभी खोड़ा ना बिन सुने और बिन कहे जो रूठ जाए तू कभी सांस तो चलती रहे जीना मगर जूठा लगे बिन कहे और बिन सुने जो रूठ जाए तू कभी सांस तो चलती रहे जीना मगर जूठा लगे प्यार की बाजी मेरा ही हार ही तो जीत है जिन्दगी मेरी जो मटी थी वो अब सोना रहे प्यार की बाजी मेरा ही हार ही तो जीत है प्यार की बाजी मेरा ही हर ही तो जीत है जिन्दगी मेरी जो बटी थी वो अब सोना लगे कुछ दिनों से मेरा आई ना मुझे अच्छा लगे जब इसे देखू मेरा चेहरा लगे मैं अब आपके खित्मत में आई कोई मन्जर सुहाना चाहती है कोई मन्जर सुहाना चाहती है नजर धोखा बिखाना चाहती है नजर धोखा बिखाना चाहती है कोई फूलों बरा मौसम बलाओ कली आसू बहाना चाहती है कोई फूलों बरा मौसम बलाओ कली आसू बहाना चाहती है छे दोट भी हैं जो शेद मुझे बसंगे ये पल दो पल में कब होती है रोशन ये पल दो पल में कब होती है रोशन महबट एक जमाना चाहती है ये पल दो पल में कब होती है रोशन महबट एक जमाना चाहती है कोई मंज़स सुहाना चाहती है लजल ठूखा भी खाना चाहती है अशिर है के गलर के अशिर है के समंदर पार करके समंदर पार करके अपरिंदे घर नहीं आते समंदर पार करके अपरिंदे घर नहीं आते अगर बापस भी आते हैं तो लेकर पर नहीं आते मेरी आँखों की दोनों खिर्कियां खामोश रहती है मेरी आँखों की दोनों खिर्कियां खामोश रहती है कब इनसे सुखन करने मेरे मनज़त नहीं आपे शे रहा है सुनाही धूप की चादर नहीं दूप की चादर वो पूरे चान की राते ही हम इनमें कायद रहते हैं कभी बाहर नहीं राते हैं तुम्हारे शहर के मौसम, हमारे शहर में कौशल, तुम्हारे शहर के मौसम, हमारे शहर में पीतम, सुनाही दूप की लेकर कभी चादर नहीं आते, समंदर पार्क करके अपर लेखार नहीं आते, अगर वापस भी आते हैं तो लेखार नहीं आते, अब मैं आफिर में एक गीर चाहता हूँ हिंदुस्तार से इस कंट्री में मैं इनके बारे ये फिर बताऊंगा कि सबसे पहले सबसे पहले के दो यह सबसे पुराने कविता लिखने वाले हमारे सोहन राहिजी हैं इनकी कविताएं बहुत से फंक्शन में मुझे भी मौका मिला जहां भी मुझे मिला बच जिस तरह आप सब मुग दो के सुनते हैं उसी तरह सारे ऐसे बैठते हैं और सब इंज्वाइग करते हैं जड़ा जोरदार तालियों हो जाए देखे हमारा देश घार चश्न और उससे तरह जो रिपालिक डिर जश्न आजादीक एगा उससे तरह भी तो चीजे सेनाता है जो जो जोड़ा हो दैनकों लगी हुए लेकर नो दूबन सेनाता है एक एक दांस लाता है वतनवालो मुवारिक हो तुम्हें जे जश्न आजादी अपना जश्न आजादी है अपनी शाम आजादी शहीदाने वतन के नाम पिलो जामे आजादी जिनोंने अपने कुने दिल से लिखा नामे आजादी जिराजो भगत सिंग सहदेव की चड़ती जवानी है जिराजो भगत सिंग सहदेव की चड़ती जवानी है जिनिता का फसाना है जिशेखर की कहानी है उनी के नाम से जिन्दा है राही नाम आजादी वतनवा लोग मुवार को हो तुमें जे शाम आजादी अब यासा है कि हमारे मुल्क पर दुश्मन है हमारे साथ कहते कुछ और है कहते कुछ और है उसे बतले कुछ बन दो तीन कताथ है दिन रात को रात को दिन में बदलने का हुनर जानते हैं तुम्द तूफान में पले का हुनर जानते हैं तुम्द तूफान में पले का हुनर जानते हैं हम को मालूम है जीने का सालिक का राही हम तो वो हैं जो को मरने का हुनर जानते हैं और सुझे हैं के इनसां के लहू को तो हिना हम नहीं कहते इनसां के लहू को तो हिना हम नहीं कहते हर बात में है उसकी गजा हम नहीं कहते दुनिया के सितंगर को सितंगर ही कहेंगे दुनिया के सितंगर को सितंगर ही कहेंगे दुनिया के सित्व अगर को खुदा हम नहीं है और अब ऐसा है के लीजे मैं आप गी सुनागे ख़ड़ों का टाहूं बहुते लूग भूगे जो होगी मिले ख़ड़ में पिरा क्या है पिरा का मैं शुद्या रागता हूं साथ ही के आपने मुझे बर्दास किया और आजना भी शायद बर्दास करने का मुखाब बिली वो धक्ती जिसको हम भरत माँ भरत मता कहते हैं उसकी याद आप सब को आदी है मुझे भी आदी है वो है के दूर दूर बहुत ही दूर इन गल्यों से इन रस्तों से इस मन्बिल से दूर कोई आवास आती है मधुर इक भी बजाती है दूर बहुत ही दूर इन रस्तों से इस मन्जिल से दूर कोई आवास आती है मधुर इक भी बजाती है सोवे मन्बिल जगाती है दूर बहुत ही दूर एक नैन से धले सांज तो एक से धले सवेरा शीष महल की दिवारों में पथर जीवन मेरा पथर जीवन मेरा एक उजली धर्ती काया तन में लहराती है कोई आवास आती है मधुर इक भी इन बजाती है दूर बहुत ही दूर उस नीले आंगन का सोना मैं पहनो दिन राज उस नीले आंगन का सोना मैं पहनो दिन राज उसकी गंगा जमना मेरे नैनों की बरसात मेरे नैनों की बरसात जिसकी हरे आली मुझको मुझसे ही चुराती है कोई आवास आती है मधुर कोई बजाती है जिसकी धूल में बचपन खोया जिससे मिली जवानी जिसकी धूल में बचपन खोया जिससे मिली जवानी जिस धरती पर जन्म लिया वो धरती है महारानी जिसकी धूल में बचपन खोया जिससे मिली जवानी जिस धरती पर जन्म लिया वो धरती है महारानी वो धरती है महारानी उस घर की हर पग डंडी बाहें फैलाती है कोई आवासी आती है बदूर की तुबीन बजाती है दूर बहुत ही दूर जैन